लो जी भाजी इन्नी तार विच टुट गई है इत्थों लग के इस जगह तो लग के हाँ जी इत्थों लग के 4 फुट तक जी ना 5 फुट तार साड़ी खराब है जी ठीक है। यह चीज़ खराब है इसका मतलब यह है कि 9 फुट तार जी है ना वो 10 फुट तार जी है ना ये खराब हो चुकी है। ये विचली केबल जी चलती है ना शाफट विचली वो टुट गई है ठीक हो गया। हुण तुसीं आंदे जे असीं ਇਹਦਾ जोड़ लगा देने उसकी गारंटी कोई नहीं होंदी ठीक हो गया। तो ये अगर असीं नवीं पा के देने ये टोटल पैनी जे 32 यानी कि ये उत्ते 32,000 रुपया लग जाना साडा ठीक हो गया। ये हुण मैं तुहानूं बाकी सारी भी विखा दिंदा वां बाकी ठीक है लेकिन यह कि गारंटी नहीं जोड़ की गारंटी नहीं होंदी। सारी देख लो।